अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो है मिसफायर के ऊपर। ये है करोला एक्सियो हाइब्रिड और यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास सिलेंडर 1 में मिसफायर है। ये कार है करोला एक्सियो हाइब्रिड और इसको हमने इंस्पेक्शन मोड एंड मेंटेनेंस मोड में डाला हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं इंजन स्टार्ट है और जब भी हमारे पास लो आरपीएम होते हैं तो यहाँ पे मिसफायर ज़्यादा होता है और जैसे ही हम थोड़ा सा इसको आरपीएम इंक्रीज़ करते हैं 2000 पे आरपीएम जाते हैं तो यहाँ पे मिसफायर ज़ीरो हो जाता है। अब हमने ये फॉल्ट देखना है कि ये मिसफायर लो आरपीएम में क्यों हो रहा है। ये मिसफायर की कंडीशन ऐसी है कि हमारे पास जब भी कैलकुलेटेड लोड 40% पे होता है तब मिसफायर होता है और जब हमारा कैलकुलेटेड लोड 40% से इंक्रीज़ हो जाता है तो हमारा जो मिसफायर है वो डिसअपियर हो जाता है। और जब भी हम नॉर्मली कार को ड्राइव करते हैं उस टाइम पे मिसफायर अकर होता है। कोई एरर कोड भी नहीं आता, जस्ट हमारे पास जो मिसफायर का मॉनिटर होता है यहाँ पे हमें मिसफायर डिटेक्ट किया जाता है। मिसफायर का ट्रबल कोड तब होगा जब हमारा मिसफायर बहुत ज़्यादा एक्योर होना स्टार्ट हो जाएगा और हमारे पास जो हाइड्रोकार्बन्स होते हैं वो आके हमारे कैटालिटिक कन्वर्टर के अंदर जलते हैं और उससे कैटालिटिक कन्वर्टर भी डैमेज हो सकता है। इंजन कंट्रोल मॉड्यूल क्रैंक पोजीशन सेंसर एंड कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर की मदद से ये पता लगाता है कि सिलेंडर मिसफायर किस पर्टिकुलर सिलेंडर के अंदर है। तो हमारे पास यहाँ पे सिलेंडर 1 में मिसफायर है। इसकी मल्टीपल कॉजेज़ हो सकती हैं। हमारे पास इग्निशन सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम हो सकती है, फ्यूल इंजेक्टर्स के अंदर प्रॉब्लम हो सकती है, फ्यूल प्रेशर के अंदर, मास एयर फ्लो के अंदर, हमारे कूलेंट टेम्परेचर सेंसर के अंदर और कंप्रेशन प्रेशर के अंदर, वाल्व प्राइमिंग के अंदर और हमारी वाल्व क्लियरेंस के अंदर, पीसीबी वाल्व के अंदर। यहाँ पे सब पैरामीटर, सब जितनी भी चीज़ें हैं हमारा ईजीआर वाल्व तक सब ठीक थे। और प्रॉब्लम क्या था दोस्तों, ये है टॉप की पोजीशन और यहाँ पे हमारे पास सिलेंडर 1 को देख सकते हैं हमारा जो पिस्टन है ये फुली टॉप पे नहीं आ रहा। तक पहुँचने से पहले हमने इसकी वाल्व क्लियरेंस चेक की और हमारी वाल्व क्लियरेंस के अंदर भी प्रॉब्लम थी। उसके बाद भी हमारा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा था तो उसके बाद हमने इससे हेड उठाया और यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो पिस्टन है इसका जो रॉड है ये टेढ़ा हो चुका है। अब रॉड के टेढ़ा होने की बहुत सारी मल्टीपल रीजंस हो सकती हैं। हमारे गैसकेट के अंदर प्रॉब्लम हो सकता है, कोई भी किसी तरह का फ्लूइड हमारे कंबस्टन चैम्बर में हो उसकी वजह से ये हो सकता है। ये पता नहीं कि ये रॉड किस वजह से टेढ़ा हुआ था, इसकी कार की हमें कोई हिस्ट्री का पता नहीं। अब हमने ये सारी चीज़ें कर दी हैं, इसके रॉड को रिप्लेस कर दिया है, वाल्व क्लियरेंस सब कुछ ठीक है। तो अब हम कार को इंस्पेक्शन मोड में डालेंगे या मेंटेनेंस मोड में डालेंगे। एक हमने आपको मैनुअल प्रोसीजर बताया था, अब हम स्कैन टूल की मदद से आपको इंस्पेक्शन मोड में जाने का तरीका पैटर्न बताते हैं। तो ये देख सकते हैं हम यहाँ से इंस्पेक्शन मोड में इंटर हो गए। हमने हाइब्रिड कंट्रोल मॉड्यूल में जाना है, स्पेशल फंक्शन में जाना है और यहाँ से हमने इंस्पेक्शन मोड में जाके इसको एक्टिवेट कर देना है। अब हम इंस्पेक्शन मोड में जाने के बाद यहाँ से हम सारे सिलेंडर्स के मिसफायर को दोबारा से मॉनिटर करेंगे। तो हमारा जो मिसफायर था, मिसफायर के होने की बहुत सारी कॉजेज़ होती हैं और हमारा इतना रॉड टेढ़ा हो चुका था और उस टेढ़े होने की बावजूद भी हमारा जो मैप सेंसर था वो हमें जो मैनिफोल्ड एब्सोल्यूट प्रेशर था वो बिल्कुल नॉर्मल रेंजेस के अंदर बता रहा था। और जो हमारा मैस एयर फ्लो था, मैस एयर फ्लो उसको डिटेक्ट कर रहा था लेकिन वो बहुत ही मिनिमल था। हमारा जो मैस एयर फ्लो की रीडिंग थी वो 1.9 या 2.0 तक आ रही थी, जबकि हमारा जो मैप सेंसर है वो हमें इस तरह का कोई भी कंप्रेशन लॉस या इस तरह की कोई चीज़ डिटेक्ट नहीं कर पा रहा था। और हमारी जो फ्यूल ट्रिम्स थी वो हल्की सी लीन साइड पर थी। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे कूलेंट टेम्परेचर इसका 75 डिग्री तक आ चुका है और यहाँ पे हमारे पास कोई भी मिसफायर नहीं है किसी भी सिलेंडर के अंदर। अब क्योंकि हमने इसके अंदर काम किया है तो हमने इसके पैरामीटर्स को, लर्न वैल्यूज़ को रिसेट भी लाजमी करना होगा। फिर दोस्तों इग्निशन टाइमिंग के हवाले से कुछ आपको चीज़ें बताता हूँ। हमारे पास यहाँ पे है आइडल स्पार्क एडवांस जो कि तमाम ज़ीरो हैं और हमारे पास है इग्निशन एडवांस जो कि 14 या 15 तक आ रही है ये वैल्यूज़। यहाँ पे हमारे पास नॉक सेंसर की करेक्ट लर्न वैल्यूज़ जो पहले से कंपनी ने इसके अंदर फीड की होती हैं वो आ रही है 23 और जो नॉक का फीडबैक वैल्यू है ये है माइनस। तो यहाँ से हमारा जो इग्निशन टाइमिंग है ये हमारे जो नॉक की करेक्ट वैल्यू है इसमें से जो फीडबैक की वैल्यू है इसको भी लेस कर देते हैं और जो हमारा आइडल स्पार्क की वैल्यूज़ होती हैं इसको भी लेस कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास आइडल स्पार्क 0 आ रहा है लेकिन इसको एडजस्ट किया गया है पीछे 1 के साथ। तो ये वैल्यूज़ आप अगर एडजस्ट करें, इसकी कैलकुलेशन करें तो हमारे पास इग्निशन जो टाइमिंग है वो 15 से 16 डिग्री तक आ रही है। इस टाइम पे हमारी जो लॉन्ग ट्रिम है ये माइनस में है जो कि पहले से इसकी लर्न वैल्यूज़ हैं। हमने इनको रीसेट करना है और रीसेट करने के बाद इनको अच्छी तरह से चेक करना है। हैं जी इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में, यहाँ से हम लर्न वैल्यूज़ को रीसेट करते हैं ताकि हमारा इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल और हमारी जो फ्यूल ट्रिम्स लर्न है वो यहाँ से इरेज हो जाए।
इन कार्स के अंदर, कुछ हाइब्रिड कार्स के अंदर हमारी जो बैटरी की नेगेटिव टर्मिनल उतारने से ये रीसेट नहीं होती, जिनमें हमारे पास यहाँ पे रीसेट फंक्शन होता है, हमने यहाँ से इसको रीसेट करना होता है। तो रीसेट करने के लिए, क्योंकि हमने इग्निशन स्विच ऑफ किया था, अब हम दोबारा से इसको इंस्पेक्शन मोड में डालेंगे। ये देख सकते हैं इंस्पेक्शन मोड हमारा ऑन हो चुका है। अब कार का इंजन स्टार्ट रहेगा और यहाँ से हमारे पास जितने भी पैरामीटर्स हैं हम इनको अच्छी तरह से चेक कर लेंगे। और इस वीडियो में आपके साथ ये भी शेयर कर दिया जाएगा कि हमने मिसफायर को एक्टिव टेस्ट से कैसे मॉनिटर करना होता है, या फिर हमारा जो कंप्रेशन होता है हम यहाँ से इसको कैसे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास चेक द सिलेंडर कंप्रेशन की वैल्यू होती है, एक एक्टिव टेस्ट होता है। तो हमने चेक द कंप्रेशन इंजन की एक्टिव टेस्ट को कैसे यूज़ करना है, और 1 सिलेंडर फ्यूल कट का एक्टिव टेस्ट होता है, ये हमने कैसे यूज़ करना है, इसके यूज़ करने का पर्पस क्या होता है, ये भी आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा। तो यहाँ से हमने कार को इंस्पेक्शन मोड में डाल दिया है। इंस्पेक्शन मोड में जाने के बाद हम यहाँ से इंजन कंट्रोल मॉड्यूल के एक्टिव टेस्ट में जाएंगे और यहाँ से हमारे पास जो कंप्रेशन टेस्ट है सबसे एंड से सेकंड लास्ट के ऊपर, यहाँ से हमने कंप्रेशन टेस्ट के ऊपर चला जाना है, इसको ओके कर देना है। ओके प्रेस करने के बाद हमने यहाँ से मॉनिटर डेटा में जाना है और मॉनिटर डेटा के अंदर जाने के बाद हमने कुछ पैरामीटर सेलेक्ट करने हैं, जिसमें हमारे पास होगा इंजन स्पीड, सिलेंडर 1, सिलेंडर 2, सिलेंडर 3 एंड सिलेंडर 4। तो ये 4 के 4 पैरामीटर्स हमने सेलेक्ट कर लेने हैं। और ये सेलेक्ट करने के बाद हमारे पास 2 ऑप्शन अपीयर होंगे एक्टिव टेस्ट के अंदर, ऑन एंड ऑफ का। ऑन एंड ऑफ हम इस कंप्रेशन टेस्ट को ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने इसको कंटिन्यूसली ऑन प्रेस करते रहना है और प्रेस करते ही हमने जो गाड़ी है इसका स्टार्टर अप्लाई कर देना है, गाड़ी को स्टार्ट कर देना है। क्योंकि ये मेंटेनेंस मोड में, तो ये स्टार्टर अप्लाई करती रहेगी, गाड़ी इतनी सी आरपीएम के अंदर स्टार्ट रहती रहेगी। यहाँ पे हमारे पास देख सकते हैं, इसको ऑन किया, जो हमारे पास इंजन स्पीड सिलेंडर 1 है ये 5000 आ रहे हैं। जब हम इसको स्टार्ट करेंगे गाड़ी को, तो हमारे पास यहाँ पे सिलेंडर्स की आरपीएम, सारे जितने भी सिलेंडर्स हैं हर एक सिलेंडर का आरपीएम आ जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं। और जितने भी सिलेंडर हैं इनके आरपीएम देख सकते हैं, 883, 84 और ये 82 तक है। जब भी हमारा किसी सिलेंडर के अंदर कंप्रेशन लॉस होगा तो उसके जो आरपीएम होंगे वो 10 से 15 आरपीएम या 8 से 15 आरपीएम तक ज़्यादा हो जाएंगे। तो जिस सिलेंडर के आरपीएम इंक्रीज़ होंगे हम ये एज्यूम करेंगे कि यहाँ पे मिसफायर हो रहा है या इसके अंदर कंप्रेशन लॉसेज हैं। हमारे पास यहाँ पे एक एक्टिव टेस्ट दूसरा होता है, कंट्रोल द सेलेक्ट सिलेंडर फ्यूल कट। यहाँ पे हम जिस सिलेंडर का चाहें उसका फ्यूल कट चेक कर सकते हैं। कुछ भाई जब इंजेक्टर की कोई आईसी कंप्यूटर की ख़राब हो जाती है तो उसको बाईपास करने के लिए उसको एक ही सिलेंडर के साथ या 2 नंबर सिलेंडर के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। तो आपने ये चेक करना हो कि हमारे किस सिलेंडर के अंदर मिसफायर या किसी सिलेंडर का जो हमारा फ्यूल कट है, आप वहाँ से करवा के चेक कर सकते हैं कि हमारा इंजेक्टर प्रॉपरली काम कर रहा है या नहीं कर रहा। कुछ कार्स के अंदर हम इंजेक्टर्स को रिमूव करके, उसके प्लग को रिमूव करके चेक नहीं कर सकते हैं। तो ये एक्टिव टेस्ट इसलिए होता है कि ताकि हम हर एक सिलेंडर का फ्यूल कट करके हर एक इंजेक्टर को अकेले चेक कर सकते हैं। तो ये तरीका है जो इंजेक्टर्स को फ्यूल कट कराने का। तो ये सारा आपके साथ शेयर किया है। अब हमारे पास जितनी भी वैल्यूज़ हैं वो नॉर्मल रेंज के अंदर है। गाड़ी को हम टेस्ट ड्राइव पे अब लेके जाते हैं। इस फायर से रिलेटेड जब भी फॉल्ट हो तो आपने टेस्ट ड्राइव करके कार को अच्छी तरह से लाजमी चेक कर लेना है कि हमारा मिस फायर लोड के नीचे तो अकर नहीं होता। अगर तो होता है तो आपने उसको अच्छी तरह से इंस्पेक्शन करना है। आपके साथ सारा जो मेथड है मिस फायर को डिटेक्ट करने का वो शेयर कर दिया गया है। यहाँ पे हमारे पास जो फ्यूल ट्रिम्स हैं, हमारे जो मिस फायर मॉनिटर्स हैं, सब बिल्कुल नॉर्मल हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी, आपके लिए बेनिफिशियल होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक स्टे ट्यून, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।